नमस्कार मित्रों। अपने काव्य संग्रह दीवारों के पीछे की औरत से एक नज्म लेकर हाजिर हुई हूँ। कविता का शीर्षक है दीवारों के पीछे की औरत। कभी इन दीवारों के पीछे झांक कर देखना, कभी इन दीवारों के पीछे झांक कर देखना, तुम्हें औरत और मर्द का वह रिश्ता नजर आएगा जहां बिस्तर पर रेंगते हुए हाथ जेहनी गुलामी के जिस्म पर लगाते हैं ठहाके। जहां बिस्तर पर रेंगते हुए हाथ जेहनी गुलामी के जिस्म पर लगाते हैं ठहाके। दर्द दोनों हाथों से बांटता है तलखियां और समय की कब्र में दबी सहमी अपने जिस्म के लहूलुहान हिस्सों को कुरेदने लगती है दीवारों के पीछे की औरत। और समय की कब्र में दबी सहमी अपने जिस्म के लहूलुहान हिस्सों को कुरेदने लगती है दीवारों के पीछे की औरत। बाजुओं पर कसा हुआ हाथ दबी खामोशी के बदन पर से उतारता है कपड़े। एक बाजुओं पर कसा हुआ हाथ दबी खामोशी के बदन पर से उतारता है कपड़े। वह लिख देना चाहता है अपने बल से उसकी देह पर अपनी जीत की कहानी। वह लिख देना चाहता है अपने बल से उसकी देह पर अपनी जीत की कहानी। उस समय वह वस्तु के सिवाय कुछ नहीं होती, सिर्फ एक जिंदा जानदार वस्तु जो जिंदगी भर गुलामी की परतों में जीती है, मरती है, एक अधलिखी नज्म की तरह। दीवारों के पीछे की औरत। जब जब वह टूटी है कितने ही जलते हुए अक्षर उगाए हैं उसकी देह पर। जब जब वह टूटी है कितने ही जलते हुए अक्षर उगाए हैं उसकी देह पर, जिन्हें पढ़ते हुए मेरे लफ्ज सुलगने लगते हैं। मैं उन अक्षरों को उठा उठा कर कागज पर रखती हूँ। बहुत लंबी फेरिस्त दिखाई देती है, बहुत लंबी फेरिस्त दिखाई देती है, सदियों पुरानी लंबी, जहां बार बार दबाया जाता रहा है उसे, जहां बार बार दबाया जाता रहा है उसे, कुचला जाता रहा है उसकी भावनाओं को, खेला जाता रहा है उसकी संवेदनाओं से, लूटी जाती रही है उसकी अस्मत। अपनी मर्जी से एक बेटी को भी जन्म नहीं दे पाती दीवारों के पीछे की औरत। अपनी मर्जी से एक बेटी को भी जन्म नहीं दे पाती दीवारों के पीछे की औरत। वह देखो आसमां में मेरी नज्म के टुकड़े हवा में उड़ने लगे हैं। वह देखो आसमां में मेरी नज्म के टुकड़े हवा में उड़ने लगे हैं। घूंघट, थप्पड़, फुटपाथ, बाजार, चीख, आंसू, ये आग के रंग के अक्षर किसने रख दिए हैं मेरे कानों पर। ये आग के रंग के अक्षर किसने रख दिए हैं मेरे कानों पर। अभी तो उस औरत की दास्तां सुननी बाकी है जो अभी अभी अपना गोश्त बेच कर आई है एक बोतल शराब की खातिर अपने मर्द के लिए। अभी तो उस चांतारा की हंसी सुननी बाकी है अब जो अभी अभी जायका बनकर आई है किसी अमीरजादे के लिए। तुमने कभी झांझर की मौत देखी है? तुमने कभी झांझर की मौत देखी है? कभी चूड़ियों का कहकहा सुना है?
कभी जर्द आंखों का सुर्ख राग पड़ा है। कभी देखना इन दीवारों के पीछे की औरत को, जिसका हर जख्म गवाही देगा, पल पल राख होती उसकी देह का। है औरत, मैं लिख रही हूं दीवारों के पार की तेरी कहानी। ऐ औरत, मैं लिख रही हूं दीवारों के पार की तेरी कहानी, गजरे के फूल से लेकर पैरों की जंजीर तक, जहां तड़पती कोख का दर्द भी है और जमीन पे बिछी औरत की चीख भी। जहां तड़पती कोख का दर्द भी है और जमीन पे बिछी औरत की चीख भी। जहां ताबूतों में बंद हवाओं की सिसकियां भी हैं और जले कपड़ों में घूमती रात की हंसी भी। इससे पहले कि तेरे बदन की आग राख होकर ठंडी हो जाए, मैं लिख देना चाहती हूँ आसमां की छाती पर कि औरत तेरे घर की जागीर नहीं, कि औरत तेरे घर की जागीर नहीं। शुक्रिया।